Hi students, so till now we have completed the phylum Annelida. So in today's lecture we are going to discuss or we are going to start the Arthropoda, phylum Arthropoda. First of all, Arthropoda ka matlab kya hota hai? Sabse pehle hame ye janna chahiye. Dekho, Arthro ka matlab hota hai joint aur Arthron. अर्थ्रॉन मतलब होता है जॉइंट और पोडास मतलब होता है फूट. तो ऐसे एनिमल्स जिसके जिनके बॉडी में जिनका जिनके बॉडी उनका जो फूट होता है जो अपेंडिक्स होते हैं लोकोमोशन के लिए इट इज मेड अप ऑफ जॉइंटेड पार्ट्स. बहुत सारे पार्ट जॉइंट होके बनता है. तो अगर ऐसे कोई जो भी एनिमल्स है जिसके जो फूट है या फिर जो आपका लेग्स है जो अपेंडिक्स है मूवमेंट के लिए लोकोमोशन के लिए वो अगर बहुत सारे पार्ट से जुड़ के बना है ओके जॉइंटेड देन वी कैन कॉल देम एज आर्थ्रोपोडास. फिर से बात सुनते हैं क्या है आर्थ्रोपोडा. आर्थ्रोपोडा मतलब द एनिमल्स विथ जॉइंटेड फीट और अपेंडेजेस. जिनके अपेंडेजेस या जो लोकोमोटरी और मूवमेंट करने के लिए जो ऑर्गन अपेंडेजेस है या आपके जो जिसे आप कहते हैं फूट those are actually made up of jointed parts or they are jointed. Okay, so let us discuss in detail. See, this phylum was first time proposed and the term of term Arthropoda was established or it was given by scientist. His name was von Seibold. You can see here his name was von Seibold in the year 1845. Okay. Now the phylum Arthropoda, it includes, you know, like the largest the Arthropoda is the largest group in the animal kingdom, right? And till now over 9 lakh species we have already identified and we have already studied. Okay, so the 9 lakh species already we have studied in the phylum of Arthropoda. So from this you can understand the diversity and the what is the capacity or what we can say. This is a very big phylum. Okay, it's a very big phylum. Or we can say it is the largest phylum in the animal kingdom. So if the question comes that which is the largest phylum in the animal kingdom, that is your Arthropoda. Now these organisms or these animals are actually living. They can live in land, on land. They can live inside the soil, in seawater, in freshwater, in bodies of animals, plants, as parasites sometimes. So आप देख सकते हो कि इनका जो जो हैबिटेट है इट इज वेरी डाइवर्स. ऐसा कुछ नहीं है कि सिर्फ एक ही पर्टिकुलर हैबिटेट में ये रहते हैं. ये जमीन में रह सकते हैं, ये पानी में रह सकते हैं, खारे पानी में या जो सादा पानी है ये मीठे पानी में रह सकते हैं, या फिर आपके लैंड में रह सकते हैं, या फिर एनिमल और प्लांट के बॉडी के अंदर भी रह सकते हैं एज ए पैरासाइट. सो देयर हैव बीन ऑलमोस्ट देयर हैबिटेट इज वेरी डाइवर्स. दे कैन लीव ऑलमोस्ट इन ईच एंड एवरी टाइप ऑफ और इन ए डिफरेंट टाइप ऑफ हैबिटेट्स, राइट. Now, if you talk about the body form, see, the body form, it actually varies from one, basically it varies from one arthropoda to other arthropoda or the one species to other species of time. But they have jointed legs all the time. It is common to all these animals, they have jointed legs. Okay. And the body is also segmented externally. So, bahar se hum externally pata chalta hai ki segmentation hai. So, bahar se body segmented. Externally, the segmentation can be seen. And there may be little bit of changes in their body form from one species to other species, but every animal belongs to this phylum. They have jointed appendages or jointed legs. That is a very common and very important characteristic feature of Arthropoda. Now the body can be divided, or we can say the body is consists of head, thorax, and abdomen. अगर हम Arthropoda के body को divide करेंगे तो हम basically तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं. क्या क्या पार्ट है, क्या क्या कह सकते हैं हमसे? हेड, देन वी कैन से इट थोरैक्स एंड देन एब्डोमेन. हेड के बाद वाला जो पोर्शन है उसे हम कहेंगे थोरैक्स, और उसके बाद वाला जो पोर्शन है उसे कहेंगे हम एब्डोमेन. ठीक है,
सो तीन हिस्सों में हम उसे डिवाइड कर सकते हैं. सो दैट इज द बेसिक आइडिया अबाउट द बॉडी वॉल. नाउ इफ यू टॉक अबाउट द बॉडी वॉल, सी द बॉडी इज एक्चुअली कवर्ड विद अ थिक टफ एंड नॉन लिविंग काइटेनियस क्यूटिकल. बॉडी किससे कवर होता है? द बॉडी इज कवर्ड विद अ थिक टफ एंड नॉन लिविंग क्यूटेनियस क्यूटिकल. मैंने पिछले क्लास में बताया था क्यूटेनियस मतलब काइटीन. काइटीन इज वन टाइप ऑफ यू नो लाइक डेरिवेट ऑफ प्रोटीन. सो काइटीन का जो लेयर है उससे ढका होता है बॉडी. सो इट इज अ थिक लेयर दे हैव. इट्स अ टफ थिक लेयर. इफ यू समटाइम यू नो इफ यू हैव सीन द कॉकरोचेस यू कैन सी देयर आउटसाइड और देयर एक्सटर्नल अपीयरेंस इफ यू सी. सो यू कैन सी द बॉडी इज एक्चुअली कवर्ड विद अ थिक एंड टफ प्लेट लाइक स्ट्रक्चर ओके विच इज मेड अप ऑफ काइटीन. Okay, and which is also working as a exoskeleton because it is very tough in nature. So that's why it is also working and functioning as a exoskeleton, which protects the internal organ tissue of that particular animal. Okay. Now, if you talk about the body cavity, that is your coelom. So in their case, in case of the arthropoda, the coelom is actually reduced in case of adult. So the coelom is present in the, you know, like, in the juvenile stage, but during the adult stage, when the animal is get mature, जब mature हो जाता है animal, तो adult stage में जो इनका जो coelomic या cavity जिसे हम बोलते body cavity वो reduce हो जाता है, घट जाता है, okay? और इसके बदले में क्या होता है? They're having cavities or the cavities are developed, तो cavities बन जाते हैं, okay? वो किस किस काम के लिए काम आता है? रिप्रोडक्शन के लिए, एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स के बन जाता है वो. सो अलग अलग तरह की चीजें बन जाती है बॉडी में, ऑर्गन बन जाते हैं. जैसे एक रिप्रोडक्शन के लिए हो जाएगा, दूसरा एक्सक्रीटरी ऑर्गन बन जाएगा, ऐसा, ठीक है. और जो बॉडी कैविटी होता है ना, उसमें जो है उसमें जो आपके सीलों में फ्लूइड होते हैं उसे हम बोलते हैं हीमोसील, क्योंकि इनके केस में भी हीमोसील होता है. इनमें भी जो रेस्पिरेटरी पिगमेंट है वो हीमोग्लोबिन है, ठीक है, क्योंकि जो बॉडी कैविटी है या सीलोम है इट इज फिल्ड विद द ब्लड. सो दैट्स व्हाई वी कॉल इट एज हीमोसीलोड और इट इज फिल्ड विद हीमोसिल, ठीक है. नाउ डाइजेस्टिव ट्रैक कैसा होता है? सी द डाइजेस्टिव ट्रैक इज कंप्लीट. इनके केस में भी डाइजेस्टिव ट्रैक कंप्लीट होता है, मतलब प्रॉपर माउथ होता है, एलिमेंट्री कैनाल प्रॉपर होता है और एनस भी होता है, ठीक है. तो उसका मतलब क्या है? डाइजेस्टिव ट्रैक क्या है? कंप्लीट होता है, ठीक है. और एलिमेंट्री कैनाल एक्चुअली कंसिस्ट ऑफ स्टोमोडियम, ठीक है. और क्या बोल सकते हैं सब? फोरगट. और क्या रहता है? मेसेंटेरम, मिडगट एंड प्रोक्टोडियम, मतलब हाइंडगट. तो इनका जो डाइजेस्टिव ट्रैक होता है, अगर इसको हम देखें ध्यान से, तो इसमें जो गट होता है वो गट के हिस्से को अगर डिवाइड करेंगे तो हमें तीन तरह के हिस्से मिलेंगे. तो पहला जो हिस्सा है जिसे हम बोलते हैं फोर गट, उसके बाद हमें मिलेगा मिड गट, उसके बाद हमें मिलेगा हाइंड गट, ठीक है. सो ये तीन हिस्से होते हैं उनके गट के, ठीक है. अब गट क्या है हम डिस्कस किया था जब हम इंट्रोडक्शन मैनुअल फील्ड में पढ़ रहे थे, ठीक है. सो हियर यू कैन सी द फर्स्ट वन इज योर फोर गट, दैट इज योर स्टोमोडियम, देन मेसेंटेरम, देन प्रोक्टोडियम, दैट इज योर हाइंड गट, ठीक है. सो तीन गट के तीन लेयर होते हैं और तीन डिवीजन होते हैं और तीन तरह के अपीयरेंस होते हैं, तो उसका नाम हमने तीन रखा है, ठीक है. फोर गट को हम बोलते हैं स्टोमोडियम, अच्छा मिड गट को हम बोलते हैं मेसेंट्रॉन और जो हाइंड गट है उसे हम बोलते हैं प्रोटोडियम, ठीक है. नाउ नेक्स्ट, ब्लड वास्कुलर सिस्टम कैसा होता है? ब्लड वास्कुलर सिस्टम ओपन टाइप होता है, ठीक है. एंड एक तो है ओपन टाइप होता है, दूसरा क्या होता है, इनमें कुछ इररेगुलर स्पेस भी होते हैं जिसको हम बोलते हैं लैक्यूने और साइनसिस, ठीक है. अब इररेगुलर स्पेस क्यों होंगे, साइनसिस क्यों होंगे? ब्लड वास्कुलर सिस्टम ओपन है इसीलिए. हमने पढ़ा था जब हम पढ़ रहे थे एनिमल किंगडम इंट्रोडक्शन में कि ओपन सिस्टम और क्लोज सिस्टम में डिफरेंस क्या है, तो हमने तब पढ़ा था, आपको याद होगा कि ओपन सिस्टम में क्या होता है कि जो ब्लड वेसल्स है दे आर कैरिंग द ब्लड and they are emptying all the blood in a particular area or particular location or a region or a part, उसे हम बोलते थे sinus. तो वो है क्या? The sinuses are actually spaces, जो जगह है जहां पे ये blood खाली हो जाता है वहीं पे
आपके जो इंपॉर्टेंट ऑर्गन टिश्यू है उस ऑर्गेनिज्म के वहीं पे रहता है. तो इससे क्या होगा, ऑल द ऑर्गन्स आर डिप्ड इन इन दैट ब्लड एंड दे विल एक्सचेंज द एक्सचेंज एंड एज अ रिजल्ट द एक्सचेंज ऑफ गैसेस विल टेक प्लेस राइट. सो दैट साइनसेस और दिस आर ऑल्सो नोन एज लैक्यूने विच आर फिल्ड विद ब्लड एंड पर्पस इज व्हाट टू एक्सचेंज फॉर गैसियस एक्सचेंज. ठीक है ना. अब देखो रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या होगा इनके पास, क्या है रेस्पिरेटरी ऑर्गन इनके पास दोनों ही होते हैं. अब क्या है कि आर्थ्रोपोडा भी हमने पढ़ा कि कुछ पानी में भी रह सकते हैं कुछ लैंड में भी रह सकते हैं. तो अगर कोई पानी में रह रहा होगा जो आर्थ्रोपोडा, उनके केस में क्या रहता है, उनके केस में रहता है गिल्स, उनको गिल्स हो, उनके पास क्या रहता है रेस्पिरेशन के लिए गिल्स रहता है. जो लैंड में रहते हैं उनके पास क्या रहता है रेस्पिरेशन के लिए, ट्रैकियरी सिस्टम हो सकता है, ट्रैकिया हो सकता है, जैसे कॉकरोच में मिलता है ट्रैकियरी सिस्टम है ना. और क्या हो सकता है, लंग्स भी हो सकते हैं. और किस तरह के लंग्स, स्पेशल टाइप के लंग्स होते हैं जो बुक जैसे दिखते हैं, मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताया था, उसे हम बोलते हैं बुक लंग्स. और कुछ जो एक्वेटिक आर्थ्रोपोडा है उनमें भी हमें बुक गिल्स दिखते हैं, बुक जैसे गिल्स के स्ट्रक्चर से हमने उसको बोला है बुक गिल्स. जैसे हमने पढ़ा था स्पाइडर के केस में बुक लंग्स दिखेगा, और आपके लिमुलस या हम जिसे हॉर्सशू क्रैब कहते हैं उसके केस में बुक गिल्स मिलता है, उनको बुक गिल्स होता है. ठीक है ना. सो आई हैव ऑलरेडी डिस्कस दिस थिंग्स इन द इंट्रोडक्शन, अगेन आई विल शो द डायग्राम, डोंट वरी. नाउ नेक्स्ट इज एक्सक्रीशन कैसे होता है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. सी फॉर एक्सक्रीशन दे आर हैविंग अ स्पेशल टाइप ऑफ ऑर्गन एंड द ऑर्गन इज नोन एज ग्रीन ग्लैंड. और क्या होता है उसके अलावा, या तो ग्रीन ग्लैंड होगा किसी आर्थ्रोपोडा में या फिर किसी आर्थ्रोपोडा में एटलीस्ट मेल्पीजियन टिब्यूल्स होगा. मेल्पीजियन टिब्यूल बेसिकली हमें कॉकरोच के केस में दिखता है. So when we are going to study the cockroach in detail, I will tell you the Malpighian tibule structure, how it works, everything in detail. Okay? So Malpighian tibule भी हो सकता है excretory system और green gland भी हो सकता है. ठीक है? और कुछ जो आर्थ्रोपोडा होते हैं उनमें ना coxal glands बोल के भी excretory organ होता है. तो basically तीन तरह के excretory gland हम देख सकते हैं पूरे आर्थ्रोपोडा में. पहला आपका क्या है? The first is your okay. Let us go to the next page. Yeah. The first is your green gland or there may be Malpighian tibule, and there are some few other arthropods are there where we can see coxal glands. Okay, so these are the basic three types. Now next is what about the nervous system in case of the arthropoda, what is the type of nervous system they have. See dekhiye unke case mein nervous system annelid ke jaise hi hota hai. To annelid humne kya padha tha, unke mein nervous system kaisa hota hai, उनमें नर्व रिंग होता है. और क्या होता है, सॉलिड डबल वेंट्रल नर्व कॉर्ड भी होता है जिसमें गैंग्लिया भी होता है ना. तो बिल्कुल सेम जैसा हमने एनएलडी में पढ़ा था, बिल्कुल वैसा ही नर्वस सिस्टम आपके आर्थ्रोपोडा में होता है. सो दैट्स व्हाई आई एम नॉट गोइंग टू डिस्कस इट अगेन. सेम होता है, नर्व रिंग भी होता है, सॉलिड डबल वेंट्रल कॉर्ड होता है जो कि वेंट्रोसाइड में रहता है. डबल होते हैं मतलब दो दो वेंट्रल कॉर्ड होते हैं नर्व के. और उस वेंट्रल कॉर्ड में क्या होता है ना, जगह जगह पे गैंग्लिया भी होता है. गैंग्लिया क्या होता है, मैंने पढ़ा था आपको गैंग्लिया गैंग्लियॉन शुरू में इंट्रोडक्शन में. गैंग्लिया मतलब कलेक्शन ऑफ नर्व्स, ठीक है ना, बहुत सारे नर्व्स एक साथ आके गैंग्लिया बनाता है. ठीक है ना, इसको हम रूडिमेंट्री ब्रेन भी कह सकते हैं. वी कैन ट्रीट इट एज अ रूडिमेंट्री ब्रेन एज वेल, और वी कैन कंसीडर इट एज अ रूडिमेंट्री ब्रेन एज वेल. ठीक है. नेक्स्ट है सेंस ऑर्गन. क्या क्या सेंस ऑर्गन होते हैं इनके पास, व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ सेंस ऑर्गन दे हैव राइट. जैसे सेंस ऑर्गन देखो, इनमें एंटीना, उसके बाद दे आर ऑल्सो हैविंग आईज. ठीक है ना, इनमें एंटीनास होते हैं, एंटीने होते हैं, आईज होते हैं. आपने देखा होगा किसी भी एंट को, या जब कोई भी किसी भी आर्थ्रोपोडा को आपने देखा होगा, इंसेक्ट को देखा होगा, क्योंकि इंसेक्ट एक्चुअली एक क्लास है इंसेक्टा, जो कि आर्थ्रोपोडा फाइलम में ही आता है. आर्थ्रोपोडा फाइलम को हमने सात क्लासेस में डिवाइड किया, उसमें से एक क्लास है जो इंसेक्टा, जो कि सबसे बड़ा क्लास है जिसमें इंसेक्ट होते हैं. तो आप किसी इंसेक्ट को आप ध्यान से देखोगे तो आपको दिखेगा कि उनमें एंटीने होते हैं. ठीक है ना, जिसको जिस डायरेक्शन में उनको कुछ पता करना होता है तो उस डायरेक्शन में एंटीना को प्रोजेक्ट करते हैं. ठीक है ना, एंड दे आर यूजिंग फेरोमोन्स. हम डिस्कस करेंगे हम आगे कि फेरोमोन्स क्या होता है. ठीक है, दैट इज दैट दे आर यूजिंग फॉर सिग्नलिंग, और एक्चुअली टू गेट कनेक्टेड विद ईच अदर, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड रहने के लिए वो फेरोमोन्स का इस्तेमाल करते हैं. उसमें एंटीना इज ऑल्सो हैविंग इंपॉर्टेंट रोल. ठीक है, और इनमें आंख भी होता है, इनमें आईज भी होता है, एंटीना भी होता है, सेंस ऑर्गन आईज भी होता है. ठीक है, अब देखो कुछ कुछ जो आपके मतलब कुछ नहीं, बहुत सारे आर्थ्रोपोडा में क्या होता है ना, कॉम्पाउंड आई भी होता है. ठीक है,
और ये क्या विजन दिखाया, मतलब उनको मिलता है इससे कंपाउंड आई में, तो मोजाइक विजन उनको मिलता है, मतलब बहुत सारा छोटा छोटा सिंपल आई मिलके कंपाउंड आई बनाता है, तो इसीलिए उनका जो विजन होता है उसे हम बोलते हैं मोजाइक विजन। ठीक है, इनके पास भी स्टैटोसिस्ट होता है। स्टैटोसिस्ट क्या है? स्टैटोसिस्ट क्या है, मैंने पहले भी बताया, स्टैटोसिस्ट मतलब होता है ऑर्गन विच, सॉरी द सेंस ऑर्गन विच हेल्प इन योर बैलेंसिंग ऑफ द बॉडी, जो बॉडी को बैलेंस करने में हेल्प करता है उसे हम कहते हैं स्टैटोसिस्ट। जो स्टैटोसिस्ट का क्या, स्टैटोसिस्ट का क्या फंक्शन है, इट्स अ बैलेंसिंग ऑर्गन एंड इट्स अ बैलेंसिंग सेंस ऑर्गन, राइट। अच्छा, और क्या, जैसे हमने अभी देखा कि अर्थोपोडा का जो बहुत इंपॉर्टेंट जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो है कि जॉइंटेड अपेंडेजेस, जो उनके अपेंडेजेस होते हैं वो छोटे छोटे पार्ट से बनते हैं, जुड़ के बनते हैं, है ना। वैसे ही इनका एक और भी इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, वो क्या है, वो ये है कि उनके बॉडी में कोई भी सीलिया नहीं होता। सो सीलिया इज कंप्लीटली एब्सेंट इन केस ऑफ अर्थोपोडा। ठीक है, दूसरे एनिमल्स में आपको मिलेंगे लेकिन अर्थोपोडा में कोई भी सीलिया नहीं मिलेगा। इसमें एक चीज और आपको समझना जरूरी है, देखिए अर्थोपोडा में सीलिया इसलिए भी नहीं होता है क्योंकि आप अभी हमने पढ़ा ना कि उनका जो बॉडी का आउटसाइड होता है दैट इज एक्चुअली कवर्ड बाय एक्सोस्केलेटन व्हिच इज टफ इन नेचर, व्हिच इज एक्चुअली फॉर्म व्हिच इज टफ एंड टफ रफ एंड थिक, राइट। सो इट्स एक्चुअली वर्किंग एज एक्सोस्केलेटन प्लेट, सो इट इज वेरी टफ इन नेचर एंड इट इज मेड अप ऑफ काइटिन, इट्स काइटिनियस इन नेचर। सो under that the cells are actually there, the living cells are there, so it is not possible to grow the cilia, that is also one of the reason। ठीक है, और उनके जो muscular muscles होते हैं movement के लिए जो muscles होते हैं वो basically striped होता है। फिर आप पूछोगे सर striped muscle क्या है, striped का muscle, striped muscle, देखो muscle दो तरह के होते हैं, striped एक होता है unstriped और unstriped। स्ट्राइप या स्ट्राइटेड मसल किसे बोलते हैं, जिसमें हमें बैंड फॉर्मेशन दिखता है, मतलब हमें लेयर्स दिखते हैं मसल्स के, उसे हम बोलते हैं स्ट्राइप मसल। ठीक है, और जिसमें लेयर्स नहीं दिखते उसे हम बोलते हैं अनस्ट्राइप मसल और अनस्ट्राइटेड मसल। ठीक है, इट विल बी मोर क्लियर टू यू ऑल ऑफ यू व्हेन वी विल डिस्कस एनिमल टिश्यू इन डिटेल, सो डोंट वरी अबाउट दैट। ठीक है, अच्छा स्ट्राइप मसल होने का फायदा क्या है, क्या फायदा है स्ट्राइप मसल होने का, स्ट्राइप मसल किस क्या उनको हेल्प करता है। देखिए ट्राइप मसल इज एक्चुअली केपेबल फॉर रैपिड एक्शन विच हेल्प द इंसेक्ट और द अर्थोपोडा फॉर रैपिड एक्शन। ठीक है, अब ऐसा नहीं है कि अनस्ट्राइटेड मसल या अनस्ट्राइप मसल नहीं मिलता अर्थोपोडा में, अनस्ट्राइप मसल्स भी मिलता है कुछ कुछ अर्थोपोडा में। ठीक है ना, लेकिन ज्यादातर में क्या मिलेगा, स्ट्राइप मसल मिलेगा, और उस वो किसमें हेल्प करते हैं उनको, यू नो क्विक एक्शन। जैसे आप कॉकरोच को देखोगे ना, वो बहुत जल्दी भाग सकता है, आपने ध्यान दिया, अगर कभी आप ध्यान दिए होगे, so they can run very fast, they can move very fast, and that is because of the presence of striped muscles in their body, all over their body। अब समझ में आया ना कि cockroach क्यों ऐसे तेज भाग सकता है, इसीलिए। सिर्फ cockroach नहीं, आप ants को भी देखिए, वो भी बहुत तेज भाग सकता है, बहुत quick movement होता है उनका, कैसे होता है, because they have striped muscles, so that's why they can move or they can locomote very fast and they have a quick action, right? लेकिन generally जो muscle होते हैं, that is actually your striped muscle, ठीक है ना? Let's go to next page and we'll discuss. Yeah. Next क्या है इनका जो sexes है, पहले हम sexes discuss करेंगे, so don't go to the first point here in this page, maybe there is a disturbance in the order, so first we need to discuss about the sexes। देखिए इस organism में जो sex होता है ना, वो अलग अलग होता है, किसी एक organism के body में, जैसे हमने earthworm में देखा था, एनिमेट में देखा था कि उनके बॉडी में एक ही एनिमल है, उसी के बॉडी में मेल और फीमेल पार्ट दोनों ही होता है, लेकिन ऐसा इनमें नहीं है। इनमें क्या है ना, इनमें मेल अलग होता है एनिमल और फीमेल एनिमल अलग होता है, तो इसमें सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म हम जिसको बोल सकते हैं, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि दे आर डाइशियस इन नेचर, एंड सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कैन ऑल्सो बी विजिबल और इट कैन ऑल्सो बी ऑब्जर्व, मतलब हम किसी इंसेक्ट को एक्सटर्नली देख के, मॉर्फोलॉजिकली देख के हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि ये एनिमल मेल है या फीमेल है। ठीक है, सो दैट इज कॉल्ड सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म, सो दैट सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कैन आल्सो बी सीन एंड सेक्सेस आर सेपरेट, राइट। नेक्स्ट है, नाउ वी कैन डिस्कस अबाउट द फर्टिलाइजेशन। सी द फर्टिलाइजेशन इज क्या होता है, नॉर्मली इंटरनल होता है, क्योंकि आपके सेक्सेस सेपरेट है, एनिमल अलग अलग है, तो जब मेटिंग होगा तो नॉर्मली जो फर्टिलाइजेशन है
वो इंटरनल होता है, ठीक है, और दे आर मोस्टली विविपैरस, सॉरी ओविपैरस, ज्यादातर ये क्या होते हैं ना, ओविपैरस होते हैं, लेकिन ऐसा नहीं कि विविपैरस नहीं है, विविपैरस भी है, ठीक है ना। तो ज्यादातर ये क्या होते हैं, मोस्टली देर ओविपैरस, एंड डेवलपमेंट क्या है, डायरेक्ट भी हो सकता है, इनडायरेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। और अगर इनडायरेक्ट डेवलपमेंट है तो मेटामॉर्फोसिस दिखेगा हमें, तो आप सबको पता है कि जब भी इनडायरेक्ट डेवलपमेंट होता है तो इंटरमीडिएटली एक लाइफ फॉर्म होता है, लार्वा हो सकता है, और वो लार्वा मेटामॉर्फोसिस करने के बाद वो फाइनल जो एडल्ट इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म है, एनिमल है, वो बनेगा, ठीक है ना। तो मेटामॉर्फिज्म इज वेरी वेरी कॉमन। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज क्या है, हमें अर्थोपोडा में फर्स्ट टाइम दिखा और फर्स्ट टाइम हमें पता चला, फर्स्ट टाइम मतलब ये एनिमल जो है, जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स भी इसमें होते हैं और जो कि हॉर्मोन्स भी सीक्रेट करते हैं, दैट इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग, जो कि पिछले वाले एनिमल किंगडम जितने भी फाइलम हमने पढ़ा है अभी तक एनिमल किंगडम में, उनमें किसी में भी एंडोक्राइन ग्लैंड डेवलपमेंट डेवलप नहीं हुआ है। तो अर्थोपोडा जो है इनमें एंडोक्राइन ग्लैंड्स भी होता है जो कि प्रॉपर हॉर्मोन्स भी रिलीज करता है, सीक्रेट करता है फॉर देयर पर्टिकुलर फंक्शन, ठीक है। अब देखो इसमें ना एक चीज आपको और समझना पड़ेगा, ये है कि जो इंसेक्ट होते हैं ना, ये फेरोमोन्स रिलीज करते हैं। अभी मैंने आपको जब एंटीना के बारे में बता रहा था, तो मैंने बताया कि एंटीना आर यूज्ड बाय दिस इंसेक्ट्स टू एक्चुअली हेल्प व्हिच हेल्प देम, एंटीना इज एक्चुअली यूज्ड बाय दिस इंसेक्ट्स और दिस अर्थोपोडा फॉर कम्युनिकेशन, फॉर दैट कम्युनिकेशन दे यूज दिस फेरोमोन, दे रिलीज द फेरोमोन्स, and that is actually they release the pheromones in the atmosphere. Suppose one ant is releasing pheromones in the atmosphere, then other ants can detect that pheromone which is present in the atmosphere by using their antennae, and by that they can also understand from which direction that pheromone is coming, so they can follow that direction and they can reach this their other ants, so they can detect, it is also help them to detect the direction and also help them to get communicate, to get in touch, right? So that is pheromones. We will also discuss in detail in coming chapters as well, right? Fine. Next, now parental care can also be seen. अब ये थोड़ा आपको समझना होगा ध्यान से कि parental care क्या है, ये आपके लिए नया term है. See, I just want to remind all of you, because you all are in class 11th. So right now you're actually entering into the, you know, like world of the pure science. So where you're going to learn very new things every day. So maybe you feel a little bit difficulties, but don't worry. You please try to understand the concept. If you understand the concept properly, you are not going to have any problem. Right? So let us continue. पैरेंटल केयर मतलब क्या होता है, इसको एकदम बहुत ही सिंपल तरीके से समझते हैं। जैसे हमारे माता पिता या फिर आपके माता पिता आपको केयर करके, बचपन आप इतने छोटे थे, जब हम जब पैदा होते हैं, इंसान जब पैदा होता है तो बहुत छोटा होता है, बहुत डेलिकेट होता है, बहुत सॉफ्ट होता है, तो उसे अगर इंसान को अगर क्या करना होता है, तब हमें उसको नर्चर करना होता है, उसे हमें बड़ा करना होता है, उसे हमें देखना होता है, उसकी केयर करनी होती है, कब तक, जब तक वो कि एडल्ट ना हो जाए, जब तक वो फिजिकली और मेंटली एडल्ट ना हो जाए तब तक हम उसे अकेला नहीं छोड़ते। माँ बाप अकेला छोड़ते हैं कि अपने बच्चों को, जब तक वो एडल्ट नहीं हो जाते नहीं छोड़ते, इसी को कहते हैं पैरेंटल केयर। तो ये एनिमल्स में भी दिखता है, लेकिन एनिमल्स के केस में हमारे जैसा इतना सोफिस्टिकेटेड और इतना ज्यादा एडवांस नहीं होता। एनिमल केस में क्या होता है, टिल द एनिमल इज गेटिंग और इट इज एक्चुअली गेट मैच्योर, टिल दैट टाइम द पेरेंट्स आर देयर टेकिंग केयर, ठीक है। सो द पेरेंट्स टेकिंग केयर ऑफ देयर ऑफस्प्रिंग्स अंटिल दे गेट कंप्लीटली एडल्ट, ठीक है ना। और इंसेक्ट के केस में वो बहुत कम समय होता है, क्योंकि उनका जो लाइफ साइकिल है, लाइफ स्पैन है, वो छोटा है, ठीक है। तो इंसेक्ट के केस में हमें देखने मिलता है पेरेंटल केयर, जो हम आगे एम्फीबियंस केस में पढ़ेंगे, यहां हमें डिटेल में पढ़ना नहीं है, एम्फीबियंस में हम डिटेल में पढ़ेंगे कि वो पेरेंटल केयर करते कैसे हैं, बहुत सारे डिफरेंट तरह के तरीके हैं वो करते हैं। तो एनिमल सॉरी पेरेंटल केयर जो है हमें अर्थोपोडा में भी दिखता है, मतलब ये अपने ऑफस्प्रिंग को केयर करते हैं जब तक कि ये ऑफस्प्रिंग उनके बड़े ना हो जाए, एडल्ट ना हो जाए तब तक, ठीक है ना। और एक आपको नया टर्म यहां सीखना है और जानना पड़ेगा, जिसे हम कहते हैं पार्थेनोजेनेसिस। अब ये पार्थेनोजेनेसिस है क्या, पहले आपको ये समझना होगा। तो पार्थेनोजेनेसिस का मतलब होता है कि डेवलपमेंट ऑफ एन एग, इसका मतलब क्या है, ओवम,
जैसे हम सबको पता है कि जब भी रिप्रोडक्शन होता है तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जब होता है तो उसमें मेल गैमेट होगा और फीमेल गैमेट होगा। मेल गैमेट को हम नॉर्मल कहते हैं ओवम और एग, फीमेल गैमेट को हम बोलते हैं स्पर्म बोलते हैं, है ना। इन दोनों का जब हम देखेंगे फर्टिलाइजेशन होगा, जब जब दोनों का मिश्रण होगा तब जाके आपका जो एडल्ट इंडिविजुअल है वो धीरे धीरे डेवलप होता है, सॉरी जो आपका प्रोसेस वो स्टार्ट होता है, उसके बाद डेवलपमेंट होता है, एम्ब्रायो बनता है, उसके बाद लार्वा बन सकता है, या फिर डायरेक्ट डेवलपमेंट हुआ तो सीधा डायरेक्ट एडल्ट इंडिविजुअल एनिमल बन जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये सबसे इंटरेस्टिंग चीज ये है कि इंसेक्ट में क्या दिखता है, कुछ एक इंसेक्ट जो होते हैं जो अर्थोपोडा में आता है उनमें क्या होता है कि द डेवलपमेंट, सो लेट फर्स्ट यू लिसन केयरफुली, द डेवलपमेंट ऑफ एन एग दैट इज ओवम इनटू अ कंप्लीट इंडिविजुअल विदाउट फर्टिलाइजेशन ऑफ अ स्पर्म, दिस इज कॉल्ड पार्थेनोजेनेसिस। मतलब क्या हो गया कि नॉर्मल कंडीशन में हमेशा क्या होना चाहिए, ओवम के साथ स्पर्म फर्टिलाइज होगा तभी डेवलपमेंट हो सकता है, तभी लाइफ बन सकता है या फिर इंडिविजुअल ऑर्गेनिज्म बन सकता है। लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता। इंसेक्ट के केस में एग्जांपल लेते हैं, हनी बी के केस में अगर हम देखेंगे तो जो ड्रोन्स होते हैं जिसके हम बोलते हैं मेल हनी बी, वो विदाउट एनी फर्टिलाइजेशन ऑफ द स्पर्म दे ऑटोमेटिकली डेवलप एंड दैट इज कॉल्ड पार्थेनोजेनेसिस एंड इट इज वेरी पिक्यूलियर टाइप ऑफ प्रोसेस वी कैन सी इन केस ऑफ इंसेक्टा, राइट। सो दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, एग्जाम्पल्स क्या क्या है अगर हम बात करेंगे तो बड़ा बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। इंसेक्टा से ले लेते हैं, एपीस मतलब हनी बी, बॉम्बिक्स मतलब सिल्क वॉर्म, लूसीफर मतलब ब्लैक इंसेक्ट, ठीक है ना। अब बहुत सारे रेप्टर्स भी होते हैं जैसे एनोफिलिस, क्यूलेक्स, एडीज, ये कुछ बहुत सारे डिजीज कॉज करते हैं। उसके बाद लिविंग फॉसिल्स भी होते हैं और कुछ फॉसिल्स भी है, जैसे हमने आपको मैंने आपको पढ़ाया था इंट्रोडक्शन में कि जो आपके लिमुलस है, किंग क्रैब है, जिसकी जिसमें बुक गिल्स होते हैं, दे आर लिविंग फॉसिल। क्यों से लिविंग फॉसिल कहते हैं मैंने बताया था, क्योंकि दे आर लिविंग फॉर सो लॉन्ग ऑन द प्लैनेट अर्थ, सो दैट्स व्हाई दे आर ऑल्सो कंसिडर्ड एज लिविंग फॉसिल, ठीक है। इसीलिए डिस्कस किया था एनिमल किंगडम के इंट्रोडक्शन में। तो जैसे एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कुछ एक एग्जाम्पल लेते हैं हम फॉसिल अर्थ्रोपोडास का, तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है विद डायग्राम विल सी, सी दिस इज वन एग्जाम्पल ऑफ फॉसिल अर्थ्रोपोडा। ये वाले जो अर्थ्रोपोडा इसका फॉसिल मिलता है बहुत, ये ओरिजिनल आजकल बहुत ही मिलता नहीं है, तो इसका नाम है ट्राइलोबाइट, इसको हम बोलते हैं फॉसिल अर्थ्रोपोडा, ठीक है। और ये कितना पुराना है, 600 मिलियन ईयर्स ओल्ड, इट इज 600 मिलियन ईयर्स ओल्ड, ओके। सो आफ्टर दैट वी डिस्कस अबाउट द क्लासिफिकेशन, राइट, एंड देन ऑन देन वी विल डिस्कस द एग्जांपल्स, राइट। सो इसका क्लासिफिकेशन हम देखते हैं क्या है। अब देखो क्लासिफिकेशन वी कैन मींस ऑन द बेसिस ऑफ द बॉडी डिवीजन एंड ऑल्सो द प्रेजेंस ऑफ सर्टेन अपेंडेजेस वी कैन डिवाइड द एनिमल्स इन डिफरेंट कैटेगरीज और डिफरेंट क्लास। सो बेसिकली अर्थ्रोपोडा को हमने क्या किया है, बॉडी के क्या कितने पार्ट्स है वो देख के, ठीक है ना। और क्या हमने देखा है, प्रेजेंस एंड एब्सेंस ऑफ सर्टेन अपेंडेजेस, कुछ अपेंडेजेस है या नहीं है, उसके बेसिस पे और बॉडी के डिविजन्स के बेसिस में हमने डिवाइड किया इन्हें बेसिकली सात डिफरेंट क्लासेस में। तो हम एक एक करके पढ़ेंगे और एक एक करके देखेंगे, ठीक है ना। और ये हमें बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं पढ़ना है, बस बेसिक इंफॉर्मेशन हमें कलेक्ट हमें जानना चाहिए एग्जाम के लिए। फर्स्ट है क्लास क्रस्टेशियंस, ठीक है ना। क्रस्टेशियंस पहला क्लास है, इनमें क्या होता है, द बॉडी इज डिविजिबल इनटू सेफेलोथोरक्स। मतलब क्या हुआ, सेफेलोथोरक्स का मतलब होता है इनमें जो हेड है या थोरैक्स, हेड और थोरैक्स पार्ट जो है वो अलग नहीं कर सकते हम, अलग नहीं है, दोनों एक साथ ही है, जॉइंटेड है। इसीलिए हमने इसको बोल दिया कि बॉडी दो तरह से, बॉडी में दो डिवीजन, एक सेफेलोथोरक्स, दूसरा क्या है एब्डोमेन। और क्या होता है, डॉर्सली द सेफेलोथोरक्स इज कवर्ड बाय थिक एग्जोस्केलेटन और कैरापेस। क्या कह रहे हैं, डॉर्सल पार्ट होता है जो इनके बॉडी का, वो एक टफ एग्जोस्केलेटन से कवर होता है, थिक एग्जोस्केलेटन से कवर होता है, उसका नाम हमने क्या दिया है, उसे हम कहते हैं कैरापेस, उसे हम क्या कहते हैं कैरापेस, ठीक है। अब इनमें क्या होता है ना, इनमें एंटीना भी होते हैं, कितने, टू पेयर्स ऑफ एंटीने आर प्रेजेंट एंड वन पेयर ऑफ स्टॉक्ड कंपाउंड आईज आर प्रेजेंट, ठीक है। अच्छा, स्टॉक्ड मतलब क्या होता है, थोड़ा ये भी देख लीजिए। मान लीजिए कि अगर ये आई है, ठीक है ना,
तो उनके पास ऐसे हो, इनका जो आई है इट इज अटैच्ड विद द बॉडी, मान लो ये बॉडी है, तो ये जो आप देख रहे हो ये वाला पार्ट, ये टोटल जो हमने बनाया, ठीक है, ये आई है, और ये जो हमने बनाया जो मैं यहां पे मार्क कर रहा हूं डेट से, ये जो स्ट्रक्चर, ये स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है. सो दिस इज द आई इज कनेक्टेड विद द बॉडी विद द स्टॉक. सो दिस इज दिस टाइप ऑफ आईज आर कॉल्ड स्टॉक आई. ठीक है, आई होप इट इज क्लियर. नाउ अभी हम आगे बढ़ेंगे. तो इनमें स्टॉक कंपाउंड आई होता है, सिंपल आई नहीं होता, कंपाउंड आई होता है. एग्जाम्पल क्या लेंगे, एग्जाम्पल जैसे पैलियोमॉन है, देन एस्ट्रिकस है. एस्ट्रिकस मतलब होता है क्रेफिश, पैलियोमॉन मतलब प्रॉन, और ये दोनों ही इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, लोग बहुत पसंद करते हैं प्रॉन या हम जिसे कहते हैं क्रेफिश. ठीक है, प्रॉन भी बहुत फेमस है, इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है, एंड क्रेफिश इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. इट इज नॉट मच इंपॉर्टेंट, मच famous in India, but in some countries like China, Japan, the people are very fond of this crayfish. Even in India, people are fond of, but not in that extent. But prawn, people like in India, right? Next class is chilopoda. Ab inke case mein kya hota hai? Body is divisible into head and tongue. Inme thorax nahi hota. Body se do hi division mein divide kar sakte hain, head aur trunk seedhi. Theek hai? To head rahega aur trunk, matlab thorax aur abdomen is case mein kya hai? Ek saath hai. अलग से एब्डोमिनल थोराक्स नहीं है. पहले में क्या देखा था हमने, हेड और थोराक्स एक साथ था. ठीक है, और क्या होता है इसमें, एग्जांपल है क्या, एग्जांपल जैसा लेते हैं, जैसे इसका नाम एग्जांपल अगर हम देखेंगे तो स्कोलोपेंड्रा. स्कोलोपेंड्रा मतलब होता है सेंट्रीपेड. ठीक है, स्कोलोपेंड्रा मतलब सेंट्रीपेड. अब सेंट्रीपेड कौन है, सेंट्रीपेड आपका, आई विल शो यू द डायग्राम, इट विल बी क्लियर टू ऑल ऑफ यू इफ यू सी सेंट्रीपेड. सेंटीपेड, या सो दिस इज सेंटीपेड. ओके, तो ये सेंटीपेड है, ये प्रॉन है, ये आपका लिमुलस है जो आपका हॉर्सशू क्रैब कहते हैं इसे, ये नॉर्मल क्रैब इसे कैंसर कहते हैं. दिस इज योर सेंटीपेड. अब सेंटीपेड के जो ये फर्स्ट क्लॉज है ना, ये वाले फर्स्ट पेयर ऑफ क्लॉज, एक्चुअली दे आर मॉडिफाइड इनटू पॉइजनस क्लॉज. हमारे इंडिया में बहुत मिलता है, आपने सुना भी होगा, देखा भी होगा बहुत बार शायद. तो ये जो फर्स्ट क्लॉज है, ये अगर किसी भी इंसान के बॉडी में ये दसा देते हैं और पॉइजन अगर इंजेक्ट कर देते हैं तो उनको बहुत तकलीफ होता है, दर्द होता है, बुखार भी आ सकता है. ठीक है, सो द फर्स्ट पेयर ऑफ क्लॉज एक्चुअली मॉडिफाइड इनटू, और फर्स्ट पेयर ऑफ अपेंडिक्स आर एक्चुअली मॉडिफाइड इनटू योर पॉइजन क्लॉज. ठीक है ना, so the example was, what was the example, scolopendra, that is a centipede, और उनके first pair of जो appendages होते हैं वो modify होकर क्या बन गए हैं, they are modified and they form poison claws. ठीक है, next क्या है, see the next class is your diplopoda. see in the case में क्या है, the body is divisible into thorax and abdomen. इनमें proper head भी नहीं होता, देखो आप सब में अलग अलग हो रहा है. पहले बार में देखा था हेड और जो थोरैक्स है वो ठीक से डिवाइडेड नहीं है. नेक्स्ट बार में हम देखा एब्डोमिन और थोरैक्स ठीक से डिवाइड नहीं. अब इसमें क्या देख रहे हैं, हेड ठीक से डिफाइन नहीं है, तो थोरैक्स है, एब्डोमिन है. ठीक है, एग्जांपल क्या है, एग्जांपल है जूलस, जिसको बोलते हैं मिलीपेड. मिलीपेड क्या, कैसा होता है मिलीपेड, हम बहुत कॉमनली अक्सर देखते हैं अपने घरों में देखते हैं, ये है आपका मिलीपेड. ठीक है ना, इसे हम बोलते हैं मिलीपेड. तो ये थोरैक्स पार्ट है और ये टोटल एब्डोमिन पार्ट. ठीक है, और लास्ट वाला पार्ट सब टेलसन बोलते हैं, ये कॉमन इसमें भी होता है. जैसे हॉर्सशू में भी देखो आप टेलसन मिलेगा, आपके प्रॉन में भी, जिसको पैलियोमन बोलते हैं, इसमें भी आपको टेलसन मिलता है. ठीक है ना, चलिए नाउ नेक्स्ट इज क्लास इंसेक्टा. ये सबसे बड़ा क्लास है अर्थोपोडा में, और इसको हम बोलते हैं हेक्सापोडा. हेक्सापोडा का मतलब क्या है, इंसेक्टा को समझने के लिए अगर हमें ये पता करना है कि ये अर्थोपोडा इंसेक्ट में आता है कि नहीं, हम इंसेक्ट किसको कह सकते हैं. हेक्सापोडा से समझ में आया होगा आपको, जिसमें छह पैर हो, मतलब थ्री पेयर्स ऑफ अपेंडिजेस हो, उसे हम कहते हैं हेक्सापोडा. ठीक है ना, तो इंसेक्ट कहलाता है. जैसे आप बोलोगे सर स्पाइडर, ठीक है ना, या फिर जो आपकी स्कॉर्पियन है वो इंसेक्ट है क्या, नहीं है. ठीक है, उसको हमने अलग क्लास में रखा है. तो इंसेक्ट मतलब छह पैरों वाला, छह पैरों वाला अर्थोपोडा उसे बोलते हैं इंसेक्ट, मतलब हेक्सापोडा. मतलब तीन पैर होंगे, एक एक पैर में दो, तो तीन पैर में छह. ठीक है ना, अब बॉडी क्या है, बॉडी कैन बी डिविजिबल इनटू हेड, थोरैक्स एंड
एब्डोमेन, हेड, थोरैक्स एंड एब्डोमेन प्रॉपर तीन पार्ट में बॉडी डिवाइड होता है, ठीक है। और क्या होता है, दे आर ऑल्सो हैविंग अ पेयर ऑफ एंटीना, अ पेयर ऑफ कंपाउंड आई, उनके पास एंटीना भी होता है, एक पेयर एंटीना होता है, एक पेयर आई होता है, ठीक है। और ये जो एक्सक्रीट करते हैं, जो मेन एक्सक्रीटरी नाइट्रोजनस वेस्ट इनके बॉडी से निकालते हैं, ये वो क्या है, वो है आपका यूरिक एसिड, ठीक है। सो दैट इज योर सो एक्सक्रीशन कैसे करते हैं, वो बेसिकली उनका उनके बॉडी से जो एक्सक्रीशन, जो मेन नाइट्रोजनस वेस्ट है वो क्या है, दैट इज योर यूरिक एसिड, ठीक है। वो क्या है, यूरिक एसिड। एग्जाम्पल लेते हैं सिल्वर फिश। अच्छा, ये सिल्वर फिश जो है ना, ये एक साथ लिखना है आपको, ठीक है। सिल्वर फिश अलग अलग नहीं है, प्लीज मेक ए नोट ऑफ इट। सिल्वर फिश यू हैव टू राइट टुगेदर। नेक्स्ट अदर एग्जाम्पल इज कॉकरोच, इंसेक्ट कॉकरोच है, सिल्वर फिश है, देन बेड बग है, एटसेट्रा, ठीक है। हमें सबका डायग्राम आपको अंत में मैं आपको दिखाऊंगा फिर से। नेक्स्ट क्लास, क्लास फाइव इज अर्कनीडा। इनमें क्या होता है, द बॉडी इज इज बॉडी इज डिवाइडेड इनटू सेफेलोथोरैक्स एंड एब्डोमेन, जस्ट लाइक द फर्स्ट केस। और क्या होता है, सेफेलोथोरैक्स बियर सिंपल आई, सेफेलोथोरैक्स में क्या होता है, सिंपल आईज होता है, एंड सिक्स पेयर्स ऑफ अपेंडेजेस भी होता है इनमें, ठीक है ना। और क्या होता है, एंटीना आर एब्सेंट, इनमें एंटीना नहीं होता है, जो कि हमने अभी थोड़ी देर पहले इंसेक्ट में देखा, उनमें एंटीना होता है, लेकिन इनमें क्या है, एंटीना नहीं होता है, ठीक है ना। रेस्पिरेटरी ऑर्गन क्या है इनके पास, बुग्यूल्स। एग्जाम्पल क्या है, स्कॉर्पियन, स्पाइडर, एटसेट्रा। तो स्पाइडर स्कॉर्पियन क्या है, इंसेक्ट नहीं है, वो क्या है, कौन से क्लास में आता है, अरेक्निडा है, वो अरेक्निडा होता है, ठीक है। आई होप इट इज क्लियर। नेक्स्ट, देयर आर लास्ट टू क्लासेस वी नीड टू डिस्कस। फर्स्ट क्लास, क्लास नंबर सिक्स क्या है, इसको हम बोलते हैं ऑनाइसोफोरा और ऑइंसोफोरा बोलते हैं, ठीक है, ऑइंसोफोरा। और नंबर सेवन क्या है, मेरास्टोमेटा। एग्जाम्पल है लिमुलस मेरास्टोमेटा का, एंड ऑइंसोफोरा का जो एग्जाम्पल है उसके बोलते, उसका एग्जाम्पल है पेरिपेटस। आई विल शो यू द डायग्राम एज़ वेल, ठीक है। अब देखो, इन दोनों के बारे में हमें बहुत डिटेल में पढ़ने का जरूरत नहीं है, बस हम एग्जाम्पल्स देखेंगे और उसे याद रखना है, ठीक है, कौन सा क्लास है और उसका एग्जाम्पल क्या है, ठीक है। सो आई विल शो यू द रियल इमेज। ये प्रॉन है, ये आपका मिलीपेड है, ये सेंटीपेड है, जो हमने डिस्कस किया था। फर्स्ट जो क्लॉस, फर्स्ट जो पेयर से ये पॉइजन क्लॉ बन जाते हैं के केस में, ठीक है ना। ये आपका मिलीपेड्स है, ये आपका प्रॉन है, ठीक है। नेक्स्ट, ये सिल्वर फिश है, ठीक है। दिस इज योर पेरिपेटस, जैसे अभी पढ़ा था हमने पेरिपेटस के बारे में, ऑइंसोफोरा क्लास नंबर सिक्स, तो ये होता है उसका एग्जाम्पल पेरिपेटस, ठीक है। और ये है सिल्वर फिश, आपने देखा होगा पानी के ऊपर, ये जो सिल्वर फिश को आपने बहुत बार कॉमनली देखा होगा पानी के ऊपर चलते हुए या पानी के ऊपर छलांग लगाते हुए, पानी के ऊपर, है ना। सो दीज आर एक्चुअली सिल्वर फिश, ठीक है, वही होते सिल्वर फिश, वो इंसेक्ट में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है हॉर्सशू क्रैब एंड स्कॉर्पियन। ये स्कॉर्पियन है, आप सबको पता है स्कॉर्पियन कैसा होता है, देखिए ये स्कॉर्पियन है, दिस इज योर स्कॉर्पियन, अरेक्निडा में आता है, ठीक है। अब इसमें ये क्या है, ये आपका हॉर्सशू क्रैब है, इसको हम बोलते हैं हॉर्सशू क्रैब। अगर इसको हम इनको अगर हम थोड़ा सा ये डॉर्सल साइड, अगर हम एंटर साइड से देखेंगे तो हमें उनके बुग्यूल्स दिखेंगे, जो कि मैंने आपको एनिमल किंगडम पढ़ाते वक्त आपको दिखाया था, वो डायग्राम भी आपको आपको दिखाया था। स्पाइडर के केस में मैंने दिखाया था आपको कि उनमें होता है बुक लंग्स, और इनके केस में जो आपके हॉर्सशू क्रैब के केस में हमारे पास होता है, उनके पास होता है बुग्यूल्स, ठीक है। सो इट इज ऑल अबाउट द बेसिक और द जनरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर ऑफ अर्थोपोडा एंड एग्जाम्पल्स वी हैव डिस्कस, एंड ऑल्सो वी हैव डिस्कस द क्लासिफिकेशन। नाउ द इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल्स ऑफ दिस फाइलम वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट वीडियो लेक्चर। सो द फाइलम अर्थोपोडा इज नॉट कंप्लीट येट, सो वी नीड टू डिस्कस द इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल्स विच आर इम्पॉर्टेंट इन द एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू in the next video lecture, okay. And in front of you, what you can see, the diagrams, and these are the diagrams of different arthropoda belong to the different classes, okay. So I hope it is clear to all of you. So we will meet in the next video lecture, and where we'll discuss about the examples
of the different important arthropoda what we need to study in the exam point of view. Okay, so till then, take care, stay at home, be safe, bye.